कार दोस्तों एएस डिकॉर्स की वीडियो में स्वागत है। तो ओनर भाइयों, इंजीनियर भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अपने पैसे बचाने हैं और दिमाग लगा के हमारी बिल्डिंग बनवानी है। यहाँ देख सकते हो बहुत ही ख़राब प्रैक्टिस की है। कपड़े के साथ साथ बोरी भी फंसा दी है। ये इसलिए फंसाई गई हो कि स्लरी वगैरह बाहर ना निकले, लेकिन ये उसी टाइम निकाल देनी चाहिए थी। उसके अगले दिन जैसी शटरिंग खुलती है हमारी, वो तुरंत निकाल देनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं किया। ये बहुत ख़राब प्रैक्टिस है। अब ये टाइम के साथ साथ और हार्डन हो जाती है और जब निकालते हैं तो ये डैमेज ज़्यादा देती है। जब ताज़ा होता है निकालते तुरंत रिपेयर करते, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन ये इस प्रैक्टिस की वजह से अब ये तोड़ा जाएगा, काटा जाएगा, ज़्यादा होल होगा, उसको फिर भरा जाएगा और वो स्ट्रेंथ नहीं मेंटेन रहेगी जो शुरुआत में रहती। प्लीज़ ये सब ना करिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अगले वीडियो में बताएंगे तार किस चीज़ के निकले हुए हैं।